بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع أحدهم دينه بعرض من الدنيا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, وہ روایت کرتے ہیں کہ بے شک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم جلدی کرو نیک اعمال کے کرنے میں, نیک اعمال کی طرف جلدی بڑھو ایسے فتنوں کے آنے سے پہلے, کقطع اللیل المظلم, جو فتنے سیاہ رات کے ٹکڑوں کی طرح ہوں گے, تاریک رات کی طرح ہوں گے. اور یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, ان فتنوں میں ایک شخص صبح کے وقت صاحب ایمان ہوگا تو شام کو کافر ہوگا, ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا, شام کو صاحب ایمان مومن ہوگا صبح کو کافر ہوگا. یبیع احدہم دینہ بعرض من الدنیا, اور کوئی بھی شخص اپنے دین کو تھوڑی سی دنیا کے عوض فروخت کر دے گا. یہ کتاب الفتن کا سلسلہ چل رہا ہے, اور فتن سے متعلق آپ حضرات کے سامنے کچھ دروس بیان ہوئے جس میں مختلف فتنوں کا تذکرہ آپ حضرات کے سامنے آیا کہ فتنوں کے زمانے میں اور قیامت سے پہلے کون کون سے فتنے رونما ہوں گے. آج بھی چند فتنوں سے متعلق اور نشانیوں سے متعلق بات عرض کریں گے. اس سے پہلے اس حدیث سے متعلق کچھ وضاحت عرض کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا نیک اعمال کے کرنے میں جلدی کر لو, یعنی انتظار مت کرو بعد کا کہ چلے بھائی کل کر لیں گے, پرسوں یہ کر لیں گے, ترسوں یہ کر لیں گے. جتنا جلد ہو سکے, موقع مل رہا ہے تو نیکی کے کام کر لو, نیک اعمال اختیار کر لو, آنے والے کل کا انتظار مت کرو. اس لیے کہ ایسے فتنے آنے والے ہیں جو سیاہ رات کی طرح ہے, سیاہ رات تاریک رات کے ٹکڑوں کی طرح ہے. اور تشبیہ اس لیے دی تاریک رات سے کہ جس طرح تاریک رات میں انسان کو کسی چیز کی سمجھ نہیں ہوتی, کوئی چیز سجائی نہیں دیتی, اچھے برے کا پتہ نہیں چلتا, صحیح راستے کا اور گھڑے کا پتہ نہیں چلتا, اسی طریقے سے یہ فتنے بھی ایسے مہلک خطرناک ہوں گے کہ اس میں انسان اچھے برے کی تمیز نہیں کر سکے گا. اور جیسا کہ ایک رات کے وقت انسان کی گویا کہ جو دیکھنے کی صلاحیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, اس فتنوں میں بھی گویا کہ انسان کی عقل آپ سمجھ لے کے اندھی ہو جائے گی. اور فرمائیں یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, صبح کے وقت ایک شخص ایمان والا ہوگا تو شام کو کافر ہوگا, شام کو مومن ہوگا صبح کو کافر. مزاج میں اتنی جلدی جلدی تبدیلیاں رونما ہوں گے, طبیعت میں تبدیلی بڑی جلدی جلدی آئے گی. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا ایک مطلب یہ بیان کیا گیا ہے صبح کے وقت مومن ہوگا, شام کے وقت کافر ہوگا. مومن ہونے سے مراد یہ ہے کہ صبح کے وقت ایمان والے اعمال کر رہا ہوگا, نیک اعمال کر رہا ہوگا, اور شام کے وقت فرمایا کہ یمسی کافرن, کافر ہو جائے گا. تو بعض حضرات فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ کمال ایمان کی نفی مراد ہے. کمال ایمان, صبح کو بڑا مضبوط ایمان والا ہوگا, نیک اعمال کر رہا ہوگا, شام کو بے ایمان ہو جائے گا.
नाम का ईमान रह जाएगा। ऐसे हम कहते ना कि भाई इस शख्स में तो ईमान की रमक नहीं है, होता मुसलमान है, होता मोमिन है, लेकिन उसके काम ऐसे होते हैं या करतूत अमाल इतने बदतरीन बुरे होते हैं कि कहा जाता है भाई इसमें तो ईमान की एक रमक भी नहीं है। तो बाज़ हज़रात फरमाते हैं कि यूमसी काफिरन, काफिरन से कमाल ईमान की नफ़ी मुराद हो सकती है, वरना हकीकत में काफिर नहीं होगा। सुबह के वक्त अच्छा मोमिन होगा, ईमान वाले अमाल करेगा, नेक अमाल कर रहा होगा, शाम को मिजाज में ऐसी तब्दीली आएगी कि बरायना मुसलमान होगा, और इसी तरीके से शाम को अच्छा खासा मुसलमान नेक अमाल वाला होगा, सुबह को उठेगा तो बेईमान होगा, नाम का ईमान होगा। और बाज़रात फरमाते हैं कि इसको इसके असल पर भी जो है बहरहाल कयास कर सकते हैं, महमूल कर सकते हैं असल माने पर, और ये भी बईद नहीं है असल माना कि अगर सुबह को मोमिन है, शाम को अपना ईमान बेचकर हकीकत में काफिर बन जाए, या शाम को मोमिन मुसलमान है, सुबह को कोई इस दरमियान ऐसा अमल कर ले कि ईमान इससे चला जाए। और मौजूदा ज़माने में वो तो फिर फितनों का ज़माना होगा, अब भी आप देख लें कि आज क्या करता है मुसलमान, भाई थोड़ा बहुत किसी ने लालच दे दिया कि भाई बैरून का वीज़ा मिल जाएगा, बाहर सेटल हो जाएंगे, बाज़ दफ़ा होता नहीं है, मिर्ज़ाइत कबूल कर लेते हैं, क़ादियानियत चंद टकों की खातिर और चंद पैसों की खातिर बाज़ दफ़ा इंसान अपना ईमान बेच देता है, ख़त्म कर देता है कि चलो भाई बाहर चले जाऊँगा, बाहर सेटल हो जाऊँगा, ये लालच दिया जाता है, ये लालच देकर लोगों को बाज़ दफ़ा ईमान से महरूम किया जाता है, अपना दीन अपना मज़हब भी छोड़ देते हैं। तो ऐसा कोई वईद भी नहीं है कि ऐसे फितने हों कि इंसान सुबह के वक्त मोमिन है, शाम के वक्त कोई दुनियावी मफाद आ गया और इसने ईमान छोड़ दिया, खुदा ना खास्ता शाम को अच्छा खासा मोमिन था, कोई ऐसा अपना दुनियावी मफाद अजीज़ हुआ कि ईमान ही छोड़ दिया, भाई ईमान बिल्कुल बन गया, ईमान से हाथ धो लिया, ये मतलब भी हो सकता है। और फरमाए कि यबीउ अहदुहुम दीनहु बिअरज़ मिन अद-दुनिया, कोई भी शख्स क्या करेगा, दुनिया के चंद टकों की खातिर अपना दीन बेच देगा, दुनिया की खातिर अपना दीन बेच देगा, दीन का सौदा कर लेगा दुनियावी मफाद की खातिर। कहीं नज़र आ गया भाई पैसे अच्छे मिल रहे हैं लेकिन गलत इस्तेमाल हो रहा है, ये इस्तेमाल हो जाएगा। कहीं पर लालच दिया गया कि तुम भाई ये रास्ता इख्तियार कर लो, लोगों के दिलों में जहनों में शुबहात पैदा करो, लोगों को दीन से बरगश्ता करो, लोगों को गलत रास्ते पे लगाओ और इसके बदले में पैसे मिलेंगे, तो ये अपना दीन बेच देगा। या फिर जैसे मैंने अर्ज़ किया कि लड़की की खातिर, शादी की खातिर, पैसों की खातिर, बैरून जाने की खातिर या किसी भी दुनियावी मफाद की खातिर कोई भी कुफ्रिया मज़हब इख्तियार कर लेगा चंद टकों की खातिर, तो ऐसा मोहलिक और ख़तरनाक दौर होगा। अल्लाह पाक हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए। तो आप हजरत के सामने कुछ निशानियां बयान हुई थी, कुछ निशानियां चंद और अर्ज़ करते हैं। एक निशानी ये भी अर्ज़ की है फितनों के ज़माने की, सरजमीन अरब में ज़राअत का होना। अरब की सरजमीन आपको मालूम है ये चटियल ज़मीन है, पहाड़ है। अब ये अलग बात है कि वहाँ जो मक्का और मदीना हरमैन है वो हमारा क़िबला और हमारे ईमान का मरजा और मंबा है, लेकिन मादी एतबार से, दुनियावी एतबार से अगर देखा जाए तो वहाँ की ज़मीन ये जैसे हरियाली होती है या खेती वगैरह ये नहीं होती, वहाँ खजूर उगती है, खजूर के दरख आम तौर पर होते हैं, लेकिन जैसे सब्ज़ियाँ हैं, फल फ्रूट आम तौर पर उस ज़मीन में ये नहीं होते अरब में, और पहाड़ ज़्यादा है, ज़मीन सख्त है, चटियल है। लेकिन फरमाएं कि ऐसा हो जाएगा कि अरब में ज़राअत होना शुरू हो जाएगी, और बाकायदा अब लिखा है, मालूम हुआ है कि सऊदी अरब के बाज़ इलाक़ों में ज़राअत शुरू हो गई है, खेती बाड़ी शुरू हो गई है, फ्रूट उगना शुरू हो गए हैं, मेवे उगाना शुरू हो गए हैं, और बाकायदा सब्ज़ियाँ उगाई जाती है, ये भी एक निशानी है। इसी तरीके से एक अलामत और निशानी ये ज़िक्र की गई है,
माँ का अपनी हाकिमा को जन्म देना, यानी माँ अपनी हाकिमा को जन्म देगी। भाई माँ तो जन्म देती है, वो उसकी बेटी होती है और ये उसकी माँ है, तो तरतीब तो ये है कि माँ बाप के हुकूक़ है, माँ बाप की इताअत लाजिम है, फिर माँ के तो बहुत ज़्यादा हुकूक़ हैं। लेकिन ये क़यामत की निशानी होगी, फितनों की निशानी होगी कि गोया कि वो माँ महकूम बन जाएगी, बेटी हाकिमा बन जाएगी, वो हुक्म चलाएगी माँ पर। समझना कोई मुश्किल तो नहीं है ना। आजकल आप देख लें, आजकल क्या होता है, आजकल माएँ अपनी औलाद के सामने बेबस हैं, कहते भाई बेटी बात नहीं सुन रही, बच्ची बात नहीं, बल्कि माँ पर हुक्म चलाया जा रहा है। माँ पर हुक्म नहीं चलाया जाता, उसको अपने ताबिया बनाया जाता है और उसकी बात को मुस्तरद किया जाता है। माँ की बात को आज नज़रअंदाज किया जाता है, आज बेटी की बात को अहमियत दी जाती है, या वो अपनी अहमियत मनवाती है ज़बरदस्ती। तो हाकिम का मतलब तो ये होता है कि जिसका हुक्म चलता है, तो तरतीब तो ये होनी चाहिए कि भाई माँ का हुक्म चले, माँ की इताअत हो। लेकिन इतना फितनों का ज़माना होगा कि माँ महकूम बन जाएगी, बेटी उस पर हुक्म चलाएगी, बेटी हुक्मरान बन जाएगी और माँ मतबू बन जा, माँ ताबिया बन जाएगी, बेटी मतबू बन जाएगी। माँ पर हुक्म चलाया जाएगा, माँ को अपना ताबिया बनाया जाएगा। तो ये भी एक अलामत है। और अगर देखा जाए तो जहाँ खुदा ना खास्ता अगर दीनी माहौल नहीं है या तरबियत में कमी है, तो वहाँ ये चीज़ बिल्कुल साफ नज़र आती है। और फिर माँ बाप अगर ज़रा बूढ़े हो जाए बड़ी उम्र के, तो फिर तो उनकी बात की कोई अहमियत दो टके की भी नहीं रह जाती, चाहे जितनी भी कुर्बानी दी हो। कहते रहे भाई ये बूढ़े हो गए, अब इनका दिमाग काम नहीं करता, ये सटिया गए हैं। अब बेटी की जहाँ मर्जी हो, देखते हैं ना हमारे माशरे की ज़िंदा मसाइल है आज। कहते भाई बाज़ मरतबा भाई मुझे फ़लाँ जगह शादी करनी है, बेटी ने कहा। माँ बाप ने कहा बेटा ऐसा नहीं करो, वो सही लोग नहीं है। बेटी ने कहा ये तो हो नहीं सकता, मेरी मर्ज़ी है, मैं आकिला बालिगा हूँ, मैं तालीम याफ्ता हूँ, मेरी मर्ज़ी है, आप लोग मुझे किस तरह रोक सकते हैं। अब वही माँ उसके सामने बेबस हो गई, बाप उसके सामने बेबस हो गया, लाचार हो गया, उसने अपनी मर्ज़ी की। तो बेटी हाकिमा बन जाएगी, माँ हाकिमा को जन्म देगी, यानी जन्म तो बेटी को देगी लेकिन कल को वो बेटी हाकिम बन जाएगी और हुक्म चलाएगी अपनी माँ पर। और ऐसा है, इसी तरीके से एक अलामत और निशानी ये ज़िक्र की गई, दीनदार लोगों को, उलमा को कत्ल किया जाएगा। जो नेक लोग, नेक तबका, दीनदार तबका होगा, अहले इल्म का तबका होगा, ये भी फितनों के ज़माने की निशानी है कि उनका कत्ल आम होगा। जैसे इंसान जानवर को ज़िबा करता है ना, अहले इल्म को, अहले तक्वा को, दीनदार नेक तबके को, सुलहा को, जो दीन की तरफ रहनुमाई करने वाला है, उनका कत्ल आम होगा, उनकी उनके यानी जाने ली जाएगी। और आज इसको समझना तो मुश्किल हम और आपके लिए नहीं है, ज़िंदा मिसाल गुज़श्ता कल की है कि हमारे एक और बड़े ही नामवर आलिम दीन, हमारे लिए नहायत काबिल एहतराम, हमारे असातिज़ा की जगह पर गुज़श्ता से पैवस्ता साल यहाँ तशरीफ़ भी लाए थे और तलबा से बयान फरमाया, आखिर में बुखारी शरीफ का दर्स दिया, हमारे तलबा को और असातिज़ा हम सबको हदीस की इजाज़त दी, तो हमारे उस्ताद भी हुए। उनको किस बेदर्दी के साथ और किस मज़लूमाना अंदाज में शहीद किया गया, और ऐसा कि इंसान एक चूज़े को भी इतना आसानी से शायद न मार सके कि वो बेदस्त हो पा। तो इसमें माजरत के साथ, इसमें हमारा और आपका भी कसूर है। ये जो हमारे अहले इल्म हैं, उलमा हैं, सुलहा हैं, ये तो हमारी दीन की तरफ रहनुमाई करते हैं, ये आज हमें दीन सिखा रहे हैं, इसकी बरकत से हमें नमाज़ें आती है, इसकी बरकत से हमें कुछ दीन के शुद्ध बुद है। हमने इनका क्या ख्याल किया है, हमने इनके जान से मुताल्लिक क्या प्लानिंग की है या क्या फ़िक्र की, हम फ़िक्रमंद हुए हैं आज तक? क्या मौलवी थे भाई, पढ़ लिया अखबार पेज पे, देख लिया, चले यार मौलवियों की लड़ाई है या, तो भाई ये तो होता है। ठीक है, आज आप ये कहेंगे कि ये मौलवियों की लड़ाई है या ऐसा होता है, कल को ऐसा ज़माना यकीनन आएगा कि हमारे और आपको और हमारे और आपके बच्चों को कोई दीन सिखाने वाला नहीं होगा। फिर हम किससे, मीरासियों से दीन सीखेंगे, किससे दीन, फासिक फाजिर से दीन सीखेंगे, ढोल बाजे बजाने वालों से दीन सीखेंगे,
शायद उन्हीं से हम जाएं और अपने दीन सीखने की कोशिश करें, फिर वो हमें वही दीन सिखाएंगे, उनको क्या आता है। तो माजरत के साथ अपने आप को पहले मुखातब करता हूँ कि हमारे जो गिने चुने ही हमारे बड़े रह गए हैं, और किस बेदर्दी के साथ आप देख रहे हैं हमारे इस मुल्क में ख़ास तौर पर इतने बड़े बड़े अनेक नाम भी अगर लेंगे तो शायद सारा दर्स उसके नामों में गुजर जाए। हमारे बड़े, हमारे बुज़ुर्ग, हमारे मशाइख और उलमा, शुयूखुल हदीस, शुयूखुल तफसीर और बड़े बड़े मुफ्तियान, सुलहा, अहले दावत, अहले दीन, किसको बख्शा गया है, मकसद क्या है। जैसे निशानियों में आता है ना कि क़ुर्ब क़यामत के वक्त दीन उठा लिया जाएगा, लेकिन दीन कैसे उठाया जाएगा, उलमा को उठा लिया जाएगा। जब उलमा उठ जाएंगे, इल्म खुद उठ जाएगा, फिर क्या होगा, लोग जाहिल लोग मसले बताएंगे, खुद भी गुमराह होंगे, दूसरों को भी गुमराह करेंगे। ऐसा ज़माना आने वाला है, याद रखें। फिर हम जाहिल लोग फतवे देंगे, न दीन का कुछ शुद्ध बुद्ध, दीन की शुद्ध बुद्ध होगी, न दीन की अलिब्बा जानते होंगे, न इल्म होगा, गलत फतवे देंगे और हम भी उनसे रुजू करेंगे कि भाई ये बड़े माशाल्लाह मेरे रहनुमा और राहबर है। तो इन उलमा की आज हम कदर कर लें। हमारे जो दीनी रहनुमा हैं, हमारे उलमा हैं, हमारे मशाइख हैं, हमारे बुज़ुर्ग हैं, ये बेहिसी जो है ना, ये बेहिसी वाली ज़िंदगी ये हम गुजार रहे हैं आज, हकीकत है। आज हम बेहिस हो चुके हैं, और ये फितनों के ज़माने की निशानियाँ आप अलैहिस्सलाम ने बताई है कि दीनदार लोगों का कत्ल आम होगा, अहले इल्म को कत्ल कर दिया जाएगा। ऐसे सड़कों पर बेदर्दी के साथ आप देख लें क्या खेल खेला जा रहा है। तो मकसद क्या है इसके पीछे, इसके पीछे तो मकसद यही है ना। अब जाहिर बात है, ऐसे हजरात को जो मुल्क से फ़िरकावारियत का ख़ात्मा चाहते हैं, जो मुल्क से लिसानियत का इंतशार का ख़ात्मा चाहते हैं, ये सब हमारे वो उलमा पुरअमन, कौन से आलिम आप कोई एक भी इंशाल्लाह नहीं बता सकता चैलेंज के साथ कि जिसने आज तक कोई इंतशार बनाया हो, या गलत रहनुमाई की हो, या मुल्क को लूटा हो, या ख़जाने को लूटा हो, या मुल्क से भाग गया हो, फरार हो गया हो। सब ने शहादतें हासिल की, सब की कब्रें यहीं पाकिस्तान में बनी हैं, कोई भागा है आज तक। ये तो हम बेवकूफ़ बनते हैं, कभी एक के पीछे जिंदाबाद मुर्दाबाद, कभी दूसरे के पीछे, और वो खूब जो है वो पहले वोट, वोट के बाद नोट, वोट और फिर नोट लेकर फिर मुल्क से कोई दुबई चला गया, कोई अमेरिका चला जाएगा, कोई यूरोप चला जाएगा, कोई लंदन चला जाएगा, जहाँ जहाँ उनके अपने आलीशान बंगले आयाशियाँ मौजूद हैं। लेकिन ये सिर्फ दुनिया की हद तक है, और हमारे ये उलमा बेचारे बेबस लाचार दीन, सारी ज़िंदगी दीन की खिदमत, मिंबर व महराब की खिदमत, सारी ज़िंदगी क़ाल अल्लाहु क़ाल रसूल, और फिर जब बाहर निकलते हैं बेदर्दी के साथ शहीद, इसी पाकिस्तान की मिट्टी में इन्होंने कब्रें इनकी बनी और अपने मुल्क पर जाने निछावर किए। न कोई मुल्क से फ़रार हुआ, न किसी ने मुल्क को कोई नुकसान पहुंचाया। जुर्म क्या है, जुर्म सिर्फ और सिर्फ क़ाल अल्लाहु क़ाल रसूल है कि इस उम्मत की रहनुमाई करने वाले ख़त्म हो जाए। आज बातिल यही चाहता है ना कि जब तक, याद रखें, ये अहले इल्म मौजूद है, ये उम्मत गुमराह नहीं हो सकती। आज गुमराह करने वाले बहुत हैं, कोई इधर से कुरान के नाम पे, कोई इधर से हदीस के नाम पे, कोई फ़हम इस्लाम के नाम पे, कोई किस चीज़ के नाम पे कर रहे हैं। लेकिन जब तक ये अहले हक उलमा मौजूद है, तो उनके लिए बहुत मुश्किल है अपने मकासद मजमूमा, मकासद सयाह में कामयाब होना। तो यही चाहते हैं कि जो सही अहले इल्म है, मजबूत उलमा हैं, और जिन समझते हैं कि लोग इनकी बात मान कर चलते हैं, उनको रास्ते से हटाया जा रहा है। तो हमारी और आपकी कम से कम एक ज़िम्मेदारी तो इतनी बनती है ना, इनके लिए हिफाजत के लिए दुआ कर लें, इनके लिए दुआएं मांगे, इनकी हिफाजत की दुआएं मांगे, इनके लिए आफ़ियत की, क्योंकि इन्हीं उलमा में हमारी आफ़ियत है, इनके साथ जुड़े रहने में। याद रखें, पेवस्त रह शजर से उम्मीद बहार रख, याद रखें, ये उलमा नहीं होंगे कोई हमें अलिब्बा सिखाने वाला नहीं मिलेगा, जनाजे पढ़ाने वाला नहीं मिलेगा, निकाह पढ़ाने वाला नहीं मिलेगा, दीन सिखाना तो बहुत दूर की बात है। तो कम से कम ये तो हम सब के उसमें है ना, अगर अमली हम कुछ नहीं कर सकते इनकी हिफाजत के लिए, अव्वल तो ये हमारी ज़िम्मेदारी है, चाहे हमारी मस्जिद का इमाम है, हमारे मदरसे का मोहतम, हमारे मदरसे के असातिज़ा,
हमारे इलाके के अहले उलमा, हमारे शहर के बड़े उलमा, जो हमसे हो सके हम ज़रूर करें। आप आज जितने यानि फ़िरक़े हैं, मसालिक हैं, जो भी है, यकीन जाने हर एक में अपने मज़हबी पेशवाओं की नहायत अक़ीदत और दर्द मौजूद है। वो किस तरह हिफाजत करते हैं अपने उलमा की और अपने पेशवाओं की, उस पर जान निचावर। यह आज हम एक गाफिल हो चुके हैं और मौलवियों की एक वो समझ रहे हैं, लेकिन ये थोड़ा अरसा होगा फिर जब कोई दीन सिखाने वाला नहीं होगा फिर हम हसरत व अफसोस करेंगे। तो अमलन भी कोशिश करें जितना हमसे हो सके, हर एतबार से बेहिस तो हम बन चुके हैं, तयशुदा बात है, वो कामयाब होके जा रहे हैं। और इसी तरीके से रात को उठ कर नमाज़ों के बाद इनके लिए दुआएँ मांग लें। इसी तरीके से एक अलामत और निशानी ये बयान की गई है कि ये जो उलमा सुलहा दुनिया से जाएंगे इनका कोई बदल नहीं होगा। एक तो ये है ना कि एक गया तो उसके बाद नेमुल बदल जिसको कहते हैं वो नहीं होगा, जो जाएगा उसकी जगह खाली रह जाएगी। उस यानि जो ख़ुद जिस हैसियत वाला था, जो इल्म उसके पास होगा, जो तकवा उसके पास था, बाद वाला उस हैसियत का नहीं होगा, उसका मुतबादिल हमें नहीं मिलेगा। आज आप देख लें हमारे जो बड़े बड़े असातिज़ा शुयूखुल हदीस या उलमा ये जा रहे, कौन इनका मुतबादिल है? ठीक है, अल्लाह पाक ये निज़ाम चला रहे हैं और ऐसा नहीं हो सकता कि ये निज़ाम रुक जाए। या अगर कोई ये समझता है कि हम इस मिंबर के वारिस को शहीद करके मिंबर महरूम हो जाएगा, अल्लाह पाक दूसरे को ले आएंगे, मदरसा खाली हो जाएगा, नहीं चलेगा, ऐसा नहीं हो सकता। दीन का कोई शोबा या कोई काम रुक जाएगा, ऐसा भी नहीं हो सकता। लेकिन इतना है कि उनकी जो हैसियत होगी वो बदल नहीं मिल सकेगा। तो ये एक मुसलमा हकीकत है आज कि आज जो हमारा वो तबका जो हमारी रहनुमाई करता है, हम अपने मसाइल उनके पास लेके जाते हैं, हम अपनी परेशानियां उनके पास लेके जाते हैं। आज अगर उम्मत पर कोई परेशानी आती है सबकी नज़रें इन्हीं उलमा की तरफ, इन मशाइख की तरफ उठती। अब एक एक करके अगर ये नहीं होंगे कल को हम किसके पास जाएंगे फिर? तो ये एक हकीकत है बिल्कुल ज़िंदा। इसी तरीके से एक अलामत ये ज़िक्र की गई, जलजलों का आना, जलजले कसरत के साथ आएंगे। जलजलों की दो वजूहात हैं, एक तबई दूसरी शरई। तबई वजह तो जैसे एक साइंसी तोजी होती है कि ये ज़मीन इब्तिदा में ये गर्म थी नहायत, फिर इसकी ऊपर की सतह तो ठंडी हो गई लेकिन ज़ेर ज़मीन जो हिस्सा है वो अब भी गर्म है। अब बाज़ दफ़ा देखते हैं ना, बाज़ पहाड़ ऐसे होते हैं आतिशफिशा, उनसे लावा निकलता है और ज़मीन के नीचे भी ये हिस्सा गर्म है। तो ज़मीन में ऐसी धातें और ऐसी क़ुव्वत मौजूद है या ऐसी प्लेट्स हैं कि बाज़ दफ़ा एक दूसरे से टकराती है तो ये ज़मीन हिल जाती है। ये तो एक साइंसी तोजी है, वरना हकीकत ये है और शरई वजूहात क्या है, जब लोगों के आमाल ख़राब हो जाएंगे अल्लाह पाक जलजलों को मुसल्लत कर देंगे। जब आमाल ख़राब हो जाएंगे, ज़मीन पे गुनाह आम हो जाएंगे, जिना आम है, शराब नोशी आम है, बदकारी आम है, कत्ल आम है, तो फिर अल्लाह पाक जलजले लाएंगे। और इसकी मिसालें आज हमारे सामने हैं, 2005 का जलजला, उसके नुकसानात की तलाफी शायद अब तक नहीं हो सकी हो, उससे पहले भी आए, उसके बाद भी जलजले आए हैं। तो ये तो अल्लाह पाक के हाथ में, अल्लाह पाक जब चाहे ज़मीन को हिला दे, लेकिन इसमें हमारे आमाल का दखल होता है। जब आमाल ख़राब होते हैं ना फिर जलजलों की कसरत हो जाती है। तो ये जलजले भी फितने के ज़माने की और क़यामत की गोया की निशानी है, कसरत से जलजले आएंगे। आप देखते हैं पूरी दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में कई जलजला आ रहा है, कई सोनामी आ रहा है, कई सैलाब आ रहा है, कोरोना आ रहा है, ये अल्लाह पाक की नाराज़गी है और ये हमारे बुरे आमाल का नतीजा है। तो जब आमाल ख़राब हो जाते हैं अमूमी तौर पर अमूमन, तो इस सूरत के अंदर फिर जलजलों की भी कसरत हो जाएगी। तो ये कुछ निशानियाँ बयान हुई हैं। अल्लाह पाक मुझे और आप सबको सही अमल की तौफीक अता फ़रमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, वस्सलातु वस्सलामु अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमाईन। आज हमारे उस्ताज और नामवर आलिम दीन और गोया के उलूम हदीस के इमाम
हज़रत मौलाना डॉक्टर अब्दुल हलीम चिश्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हुआ है, दुआ फरमाए अल्लाह पाक हज़रत की मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह पाक हज़रत के पसमानदगान को बल्कि हम सब शागिर्दों को सब्र जमील अता फरमाए। इसी तरह हमारे हज़रत मौलाना डॉक्टर आदिल ख़ान शहीद रहिमहुल्लाह की शहादत को अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। जितने हमारे उलमा मशाइख असातिज़ा सुलाहा अहले दीन इस वक्त मौजूद है, अल्लाह पाक सब की बल्कि तमाम मुसलमानों की जान माल ईमान इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमाए। जो ये साजिशें कर रहे हैं अल्लाह पाक सब की साजिशों को नेस्त व नाबूद बना दे और उनकी साजिशों को अल्लाह पाक उन पर मुसल्लत फरमा दे। हमारे मुल्क पाकिस्तान की अल्लाह पाक हिफाजत फरमा दे। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व आलिही व असहाबी अजमाइन बिरहमतिका।